तो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइज आज का व्लॉग स्टार्ट होता है अपने छोटे भाई के साथ। और दोस्तों हमारे गांव में तो सुबह से पानी गिर रहा होता है, लेकिन हम जैसे तैसे करके राहुल के साथ बरपाली आ जाते हैं क्योंकि अपने को सुई लगवाना होता है। फिर घर आने के बाद हम बकरियों को चरने के लिए छोड़ देते हैं और मेरा भाई उनकी रखवाली कर रहा होता है। मैं भी दोस्तों खेत के लिए निकल जाता हूँ क्योंकि अपने को आज खेत जुतवाना होता है। खेत जोतते जोतते पानी भी गिरना स्टार्ट हो जाता है। यहाँ का खेत जोतने के बाद हम दूसरे लोकेशन में आ जाते हैं। फिर उसके बाद एक और खेत में आ जाते हैं। जुताई कंप्लीट करने के बाद मैं घर आ जाता हूँ। फिर नहा लेने के बाद मैं खाना खा लेता हूँ। उसके बाद मैं राहुल के पास आ जाता हूँ जो कि गेम खेल रहा होता है। और यहाँ पे तो गाइस अलग ही सीन चल रहा होता है। गाइस मुझे तो आज तक इसे खेलना नहीं आता।